Welcome guys, welcome back to another vlog। अभी दिन के 11:30 बज रहे हैं और मुजफ्फराबाद में 2-3 दिन की बारिश के बाद आज मौसम थोड़ा खुला है और अभी बारिश नहीं हो रही, लेकिन स्टिल क्लाउड्स अभी भी हैं। और इतनी गर्मी थी यार मुजफ्फराबाद में ना, इतनी कि यू कैंट इमेजिन। चल रहा था ये, और अब तो लाइक ठंड लगती है भाई। अभी हम निकले हैं एक काम से, मैंने कहा साथ में एक मोटो व्लॉग भी बना लेते हैं। हमने यहाँ से गोजरे जाना है फ्रॉम ईदगाह रोड, और वहाँ से पुलिस लाइन कुछ काम है वहाँ पे, और वहाँ से फिर हम जीपीओ जाएंगे और आपको पूरे व्लॉग में अपने साथ सब चीज़ें दिखाऊंगा। और अभी हम ईदगाह से परडा मुजफ्फराबाद पहुँच चुके हैं। आज मैंने कैमरे की कुछ मज़ीद सेटिंग्स की हैं, क्योंकि पिछले मोटो व्लॉग में वीडियो ब्लर हो गई थी ना बहुत ज़्यादा, तो मैंने कहा इस बार कुछ सेटिंग चेंज करके कुछ नई एक्सपर्टीज सीखते हैं और शायद हमारी वीडियो अच्छी हो जाए। तो देखते हैं कि वीडियो कैसी बनती है। अभी मैंने एक डॉग देखा है पीछे, और वीडियो में दिखा सकूँ उसे प्रोलैप्स हुआ है। उसका सारा पता नहीं मेल है या फीमेल है, उसका सारा ना रिप्रोडक्टिव ट्रैक या फिर कोई इंटेस्टाइन वगैरह पीछे से बाहर लटक रही थी। सो पैथेटिक यार, स्ट्रीट डॉग्स पे बड़ा काम करने की ज़रूरत है। अभी हम CMH रोड पे, और यहाँ से हम सीधा जाएंगे गोजरे पुलिस लाइन। ओहो रिक्शे वाले भैया क्या कर रहे हो? तो मैंने कैमरा के कुछ नए फीचर डिस्कवर किए। आज मैंने 4K का ऑप्शन भी मैंने इस पे था, तो असल में मैं यूज़ कर रहा हूँ, मेरे पास Oppo A31 है। तो जब इसको मैंने माइक लगाया तो ना, इसके ओरिजिनल कैमरा में उसकी वॉइस नहीं जाती। तो मैंने YouTube पे वीडियो देखी, तो वहाँ पे वो कहते हैं जी आप ओपन कैमरा एक ऐप है वो डाउनलोड कर लें, उससे आपकी ना वॉइस वगैरह अच्छी आएगी। तो वो तो हो गया था, बट मसला ये था कि ऑटो फोकस का मसला था, वीडियो वगैरह ब्लर हो जाती थी। तो फिर आज मैंने ऐसे ही सेटिंग कर रहा था अभी थोड़ी देर पहले, तो मैंने देखा 4K का ऑप्शन भी है। अगर कुछ लोग 4K को जानते हैं तो शायद नहीं जानते, उनके लिए बता दूं कि 4K लाइक वाइड वीडियो आती है। तो अभी हम फर्स्ट टाइम मेरे व्लॉग में नीलम पुल से व्यू दिखा रहा हूँ मैं। नीलम पुल पे हम जनाब, और यहाँ पे हमेशा ही रौनक रहती है। आप अगर सुबह 4 बजे भी आएंगे तो आपको यहाँ लोग मिलेंगे, बेशक वो मांगने वाले हों या बेचने वाले या आम लोग, क्योंकि यहाँ इसके साइड पे ही लारियडा है मुजफ्फराबाद का, जिसमें यहाँ से गाड़ियाँ जाती हैं टुवर्ड्स पिंडी, लाहौर, और शायद कराची भी अब सर्विसिंग स्टार्ट हुई है। तो अभी दरिया का देख सकते हैं बिल्कुल मैला मैला है। और हम गोजरे इंटर हो चुके हैं, क्योंकि हम APS के पास पहुँच चुके हैं। यहाँ से हम सीधा जाएंगे अच्छा, मोबाइल से बंदा जब भी व्लॉग करे ना, जो अभी तक मैंने सीखा है, आपकी बैटरी 100% होनी चाहिए पहले। तो लें जनाब, हम पहुंच चुके हैं। अभी हम बंद कर देंगे, आगे पुलिस लाइन है। तो जनाब हमारा काम हो चुका है। अभी हम पुलिस लाइन गए थे अंदर, और अभी काम शाम करने के बाद वापस आ रहे हैं। अभी हम जा रहे हैं GPO।
don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love. Seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you my mysteries. I would like to go with you to the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to change it. I wanna be. ये जी हमारे आगे सुजुकी रानी जा रही है, मुजफ्फराबाद की रानी, और बहुत ही डेंजरस रानी है ये। बाकियों का मुझे नहीं पता, बट मैं इनसे बहुत डरता हूँ बिकॉज कहीं भी बंदे को लपेट सकती है इफ़ यू आर ओवर एक्टिंग इन फ्रंट ऑफ देम, बिकॉज दे आर ऑलवेज इन रूट और उन्हें बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है। और आप मोटरसाइकिल इनसे आगे निकालने की कोशिश करेंगे तो ये कोशिश आपकी नाकाम भी हो सकती है। ये आज का जीपी हमारा फ्रंट ऑफ पेट्रोल पंप ऑन द लेफ्ट साइड, और हम करेंगे अपना बाइक पार्क। बिल शिल हमने जमा करा दिया और अभी हम वापस जा रहे हैं। इस बार बड़ा ज़्यादा बिल आया। मैंने यहाँ से भी जो लोग लाइन में खड़े थे, कहते बड़ी लाइन तो नहीं थी, लेकिन जो लोग खड़े थे उनसे मैंने पूछा यार कि इस बार कहते हैं बिल वाकई ही बहुत ज़्यादा है यार बंदे का। और ये प्लेन रोड, इट्स माइंड ब्लोइंग ब्रो। I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing